द मोस्ट डिफिकल्ट साउंड बिटवीन ए एंड ई। जो सबसे ज्यादा प्रॉब्लम बच्चों को आती है वो है ए साउंड के वर्ड्स पढ़ने में और ई साउंड के वर्ड्स पढ़ने में, क्योंकि ये थोड़ा सा इनका साउंड सिमिलर होता है। लेकिन अगर आप ध्यान से इनके साउंड्स को पढ़ेंगे तो आगे जाके प्रॉब्लम नहीं होगी। सो आज जो हम रीडिंग करेंगे वो है ए साउंड के वर्ड्स की और ई साउंड के वर्ड्स की। सो लिसन केयरफुली कैसे हमें इनको रीड करना है। सो फर्स्ट लेटर इज क, आ, ट, कैट, र, ए, न, रैन, ट, ए, प, टैप, ब, ए, ग, बैग, ए, न, मैन, प, ए, न, पैन। तो आपने अगर ध्यान दिया हो जो जब हम ए साउंड के वर्ड्स को हम जब रीड आउट करते हैं तो हमारा थोड़ा क्या होता है, वाइड माउथ ओपन होता है, ए। अब हम ई साउंड कर जब रीडिंग करेंगे, सो लिसन केयरफुली, टू, ए, 10। इसमें हमने क्या किया था, एट, इसमें एन। बहुत जल्दी से हमें इसको फिनिश करना है। र, ए, ड, रेड, प, ए, ट, पेट, ज, ए, ट, जेट, ए, न, मेन। अब आप ये देखो यहाँ पे लिखा MAN और यहाँ पे लिखा MEN, तो बहुत कंफ्यूज होते हैं। जब हम इसको रीड आउट करेंगे मैन, जब हम इसको रीड आउट करेंगे मेन, पैन, पेन। ये भी सबसे ज्यादा ये कैसे प्रॉब्लम दूर हो सकती है, जितनी आप डिक्टेशन लेंगे उतनी जल्दी ये प्रॉब्लम दूर होगी। एक बार ट्राई जरूर करना। थैंक यू।